आपसे अगर पूछा जाए कि क्रमागत सम संख्याओं के वर्गों का योग क्या होगा, कैसे निकालेंगे? 2 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर प्लस 6 का स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर डैश डैश 20 का स्क्वायर। योग के लिए फार्मूला होता है कि n प्लस 1 n+2/6। n का मतलब क्या है? आखिरी नंबर रहेगा। तो यानी यहाँ पे रखेंगे 20, 20 में 1 जोड़ेंगे तो 21, 20 में 2 जोड़ेंगे तो 22। डिवाइड किससे करना है? 6 से करना है। 3 से डिवाइड करेंगे तो 7 आएगा, 3 से डिवाइड करेंगे 2 आएगा, 2 से डिवाइड करेंगे तो 10 आ जाएगा। गुणा करेंगे यहाँ पे तो 7 दूनी 14, 7 दूनी 14 और 1 15, यानी 1540 इसका आंसर हो जाएगा। तो अगला प्रश्न दिया हुआ है कि 2 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर 40 का स्क्वायर, इनका योग। आंसर कॉमेंट करके बताना है कि आंसर क्या होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब